अपनी सौतेली मां हेमा मालिनी से कैसा बर्ताव रखते हैं सनी देओल, आइए जानते हैं। हेमा मालिनी और धर्मेंद्र बॉलीवुड मोस्ट लव्ड कपल में से एक हैं। हेमा मालिनी धर्मेंद्र की दूसरी पत्नी हैं। उनकी पहली पत्नी प्रकाश कौर हैं, जिनसे उनके 4 बच्चे हैं। हेमा मालिनी और धर्मेंद्र की साथ में 2 बेटियां हैं। मीडिया में अक्सर ये बातें सामने आई हैं कि धर्मेंद्र के दोनों परिवारों में काफी दूरियां हैं। हालांकि हेमा ने कहा कि सनी देओल और बॉबी देओल अक्सर उनके घर पर आया करते हैं। उन्होंने कहा कि हर रक्षाबंधन बचपन से उन लोगों ने उनके साथ ही मनाया था, क्योंकि वे सोशल मीडिया पर फुटेज नहीं डालते तो लोगों को लगता है कि दूरियां हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। वे हमेशा एक दूसरे के साथ काफी खुश हैं।